भाई जब हम सारी जेनुइन और ओरिजिनल कंपोनेंट्स यूज़ करेंगे तो जो वाटेज हम चाह रहे हैं वो क्यों नहीं निकल के आएगी। अब भाई ड्राइवर यूनिट अलग से मँगा लेते हैं, हीट सिंक साथ में आ जाती है। उसके बाद फिर हमारे हाथ में होता है। यहाँ पे भी देखिए ये हमारा 200 प्लस 200 400 वाट बन रहा है साथियों। इधर का ड्राइवर और ये इधर की ड्राइवर यूनिट 200 प्लस 200 काफ़ी पावरफुल होता है। ये डिपेंड करता है कि हम सप्लाई क्या दे रहे हैं मेरे भाई। आप इसमें ऐसे पावरफुल ये सब पीएसयू अगर हम लगा रहे हैं, इस टाइप की पीएसयू तो अच्छा ट्रांसफ़ार्मर दे रहे हैं, तो जो वाटेज हम चाह रहे हैं, वही वाटेज मिलेगा मेरे भाई। और इसमें एक ख़ासियत और हो जाती है, ऑडियो लाइट का ये बोर्ड है, एमिंग, हैमिंग, ऑन किया तो स्पीकर घचर-फचर ये सब नहीं होता है, बिल्कुल साइलेंट चलता है। कोई भी 1% की भी एमिंग, हैमिंग इसमें अभी तक तो हमको नहीं मिली, तो हम ज़्यादातर अपना इसी को लेके चलते हैं। नीचे थोड़ा-सा हम इन मेन जो भी हमारी लाइनें हैं, इनको और मजबूत कर देते हैं। और ज़्यादा सोल्डरिंग इसमें लगा के ये तो अपने हाथ में होता है साथियों कि हम कितना मजबूत कर सकते हैं। और ऑडियो टेस्टिंग आप देखिएगा तो नॉर्मल एम्पलीफायर से और इसकी आवाज़ में आपको मतलब कि लगेगा कि अरे भाई ये चल क्या रहा है। यहाँ नीचे हम इस वीडियो को रिलेटेड वीडियो में हम लगा दिए हैं, आप टेस्टिंग देखिए मेरे भाई, जाके टेस्टिंग देखिए।